अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज मैं आपको लैपटॉप का अडाप्टर रिपेयर करने का तरीका बताऊंगा जो कि नहायत ही आसान है। सबसे पहले हमने इसकी जो इनपुट वायर है उसमें वोल्टेज चेक करने हैं कि आया उसके अंदर वोल्टेज पूरे आ रहे हैं। उसके बाद फिर हम इस अडाप्टर को खोलेंगे और इसका जायज़ा लेंगे कोई चीज़ बंद तो नहीं हुई। हम देख रहे हैं कि इसके अंदर बंद का निशान है जो कि येलो से मार्क किया हुआ है। ये बॉक्स के अंदर निशान नज़र आ रहा है। अब हम इसकी किट को देखेंगे। किट को हम देख रहे हैं तो इसमें ड्राई सोल्ड हुआ है, जहाँ से ये बर्निंग का निशान नज़र आ रहा है। हमने उसको सोल्ड आउट कर दिया है। सोल्ड आउट करने के बाद हम इसके अब वोल्टेज चेक करेंगे, आया कि वोल्टेज पूरे आ रहे हैं। जी हाँ, इसके अंदर अब वोल्टेज जो है वो 19 पॉइंट समथिंग आ रहे हैं जो कि हमें रिक्वायर है। जी, ये देखें 19.64 डीसी वोल्टेज इसके अंदर आउटपुट आ रही है जो कि हमारी रिक्वायरमेंट थी। अब हम इसको पैक कर देंगे। ये आपके सामने है, हमने इसको पैक कर दिया और ये प्रॉपर्ली वर्क कर रहा है। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आया है तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर दें और लाइक भी कर दें। शुक्रिया।